हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू कुकलेशियाज। आज मैं आपको चुक्कू मल्ली मसाला की रेसिपी बता रही हूँ, जो कोल्ड एंड कफ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। और उसके लिए क्या क्या सामग्री आपको चाहिए, आप देख लीजिए। चुक्कू मल्ली मसाला और ड्राई जिंजर, ब्लैक पेपर और धनिया मसाला के लिए ये मैंने लिया है 100 ग्राम सूखा धनिया लिया है अखा वाला। और ये मैंने 25 ग्राम सौंठ ली है, जिसको ड्राई जिंजर भी बोलते हैं। ये आपको कोई भी ग्रोसरी शॉप में आराम से मिल जाएगी। और ये 25 ग्राम मैंने ब्लैक पेपर लिया है। सबसे पहले जो सौंठ है उसको हमको थोड़ा सा कूट लेना है, ताकि भुनने के लिए आसान हो जाए। इसके बाद में हम तीनों चीज़ को ड्राई रोस्ट करेंगे, पैन में डालकर स्लो फ्लेम में भूनेंगे तीनों को। ये मैंने पैन गरम कर लिया है और अब इसमें सबसे पहले धनिया डाल देंगे और इसको भून लेंगे स्लो फ्लेम में। 3-4 मिनट लगता है, अच्छे से भुन जाएगा, कड़क हो जाएगा थोड़ा, जिससे हमको पीसने के लिए बहुत आराम पड़ेगा। तो देखिए हमारा धनिया अच्छे से भुन गया है। अब इसको निकाल लेते हैं। अच्छी खुशबू आने लगी है धनिया के। और अभी ब्लैक पेपर डाल देंगे, इसको भी अच्छे से भून लेंगे। सब मसाले हमको स्लो फ्लेम में ही भूनना है। ये ब्लैक पेपर भी भुन गया है, अब इसको निकाल लेंगे। अभी ड्राई जिंजर डाल देंगे, इसको मैंने थोड़ा सा कूट लिया है। इसको भी स्लो फ्लेम में भून लेंगे। ड्राई जिंजर भी भुन गया है, इसको भी निकाल लेंगे। तो ड्राई जिंजर को भी मैंने निकाल दिया है। अभी हमने तीनों को ड्राई रोस्ट कर लिया है। अभी हमको उसको एकदम ठंडा करना है रूम टेम्परेचर पे, और उसके बाद में इसको बारीक पाउडर बनाना है। तीनों को भी अलग अलग पीसेंगे पहले हम लोग। अभी तीनों मसाला हमारा ठंडा हो गया है। अभी इसको एक एक करके पीस लेंगे। इसको पीस लेंगे, बारीक पाउडर बना लेंगे, अलग रखेंगे। तीनों को भी पीस के अलग अलग रख लेंगे। ये देखिए मैंने तीनों को अच्छे से पाउडर बना के रख लिया है। अभी एक बाउल ले लेंगे और तीनों को अच्छे से मिक्स करेंगे। बाउल लिया है मैंने और उसमें धनिया पाउडर डाल देंगे, ब्लैक पेपर ऐड करेंगे, और ड्राई जिंजर का पाउडर। और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है हमारा पाउडर। और अभी हम इसको एयर टाइट कंटेनर में भर के रख देंगे। 1 से 2 महीने तक ये ख़राब नहीं होता है। और अभी इसको कैसे बनाने का है, कैसे यूज़ करना है, वो मैं आपको बता रही हूँ। तो कोल्ड एंड कफ के लिए बहुत अच्छी दवा है। ये जो हमारा चुक्कू मल्ली पाउडर तैयार हो गया है, उसकी मैं आपको 3 रेसिपीज़ बता रही हूँ। ये मैंने एक बर्तन में 1 गिलास पानी लिया है। ये पानी हमारा बॉईल होने लगा है। और अभी हम इसमें गुड़ डालेंगे। ये मैंने काला गुड़ लिया है, जिसको पाम शुगर भी बोलते हैं। आप नॉर्मल गुड़ भी यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो, जिसको करपट्टी भी बोलते हैं। ये मैंने 2 चम्मच लिया है। अभी एक बॉइल्ड वाटर में गुड़ डाल देंगे और इसको अच्छा मेल्ट होने तक बॉईल होने देंगे। देखिए गुड़ मेल्ट हो गया है। और अभी हमने जो पाउडर बनाया है चुक्कू मल्ली का, वो इसमें डालेंगे। लेकिन उसके पहले हम गैस एकदम स्लो कर देंगे, नहीं तो ये पूरा ऊपर आ जाएगा। अब इसमें पाउडर डालेंगे 1 स्पून और इसको मिक्स करेंगे। और 2 मिनट के लिए इसको बॉईल कर लेंगे।
ये देखिए अच्छे से बॉईल हो गया है। अभी स्टोव एकदम स्लो कर देंगे और इसको छान लेंगे। ये हमारा एक टाइप का चुक्कोमल्ली ड्रिंक बनके तैयार हो गया है। ये हमारा सादा सिंपल चुक्कोमल्ली ड्रिंक बनके तैयार हो गया है। अभी दूसरा ड्रिंक के लिए एक कप में मैंने 1/4 चम्मच कॉफ़ी पाउडर डाला है और अभी हमने जो मिक्सर बॉईल करके रखा है वो इसमें डालेंगे। कॉफ़ी पाउडर को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये हमारी चुक्कोमल्ली कॉफ़ी बन गई है। दूध आपकी मर्जी है, अगर आपको डालना है तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं, ऐसे ही पी जाती है। अगर चाहिए तो आप मिल्क भी ऐड कर सकते हैं इसमें। और थर्ड ड्रिंक के लिए हम इसमें डालेंगे चाय पत्ती और इसको बॉईल करेंगे और ये हमारी चुक्कोमल्ली चाय बन के तैयार हो जाएगी। इसको भी बॉईल कर लेंगे 2 मिनट के लिए। ये देखिए अभी हमारा अच्छे से बॉईल हो गया है चाय। अभी इसको छान लेते हैं। और ये हमारी थर्ड चुक्कोमल्ली चाय बनके तैयार हो गई। इसमें भी दूध ऑप्शनल है, आपको चाहिए तो आप इसमें दूध डाल के पी सकते, नहीं है तो ब्लैक टी भी आप पी सकते हैं। ये देखिए हमारे 3 ड्रिंक्स बनके तैयार हो गई है। चुक्कोमल्ली ड्रिंक हो गया है सादा, इसमें हमने कुछ ऐड नहीं किया है, खाली हमने इसमें करपट्टी डाला है, जागरी गुड़। दूसरे में हमने कॉफ़ी पाउडर ऐड किया है और तीसरे में हमने चाय पत्ती ऐड की है। तो हमारी चुक्कोमल्ली कॉफ़ी, चुक्कोमल्ली चाय और चुक्कोमल्ली ड्रिंक बनके तैयार हो गई है। एक पाउडर से हम 3 ड्रिंक्स बना सकते हैं जो बहुत ही टेस्टी होती है और हेल्दी भी है। और आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत इजी है बनाने के लिए और बहुत फ़ायदेमंद है हमारी सेहत के लिए। कोल्ड एंड कफ के लिए बहुत फ़ायदेमंद है ये, आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। चुक्कोमल्ली पाउडर की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए और बेल बटन भी दबाना ना भूलिए, जिससे आपको मेरे